इस वक्त की बहुत बड़ी खबर, वाराणसी के रामनगर में एसआईटी की छापेमारी। सुजाबाद के गोदाम से भारी मात्रा में कफ सिरप बरामद। कफ सिरप कांच में बड़ा खुलासा, एसआईटी ने पकड़ी लाखों रुपए की अवैध सिरप की खेप। वाराणसी में कफ सिरप सिंडिकेट पर बड़ी मार, एक ही गोदाम से हजारों की संख्या में शीशियां जब्त। रामनगर पुलिस और एसआईटी की संयुक्त कार्रवाई, कफ सिरप तस्करी नेटवर्क को बड़ा झटका। सुजाबाद में एसआईटी की बड़ी रेड, लाखों की कीमत का कफ सिरप पकड़ा गया, पूरे नेटवर्क पर शिकंजा कसना शुरू। अवैध कफ सिरप कारोबार उजागर, वाराणसी में अब तक की सबसे बड़ी बरामदगी। एसआईटी की स्पेशल ऑपरेशन सक्सेस, कफ सिरप से भरे कार्टन का अंबार मिला, कई गिरफ्तारियों की तैयारी।